बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, टोयोटा करोला 2NZ FE के इंजन के वायरिंग के डायग्राम के बारे में हमारा कोर्स जारी है। आज मैं आपको 2NZ के इग्निशन कोयल के पिन आउट के बारे में बताऊंगा। टोयोटा करोला 2NZ के जो इग्निशन कोयल के जो वायर्स हैं, तारें हैं, कनेक्शन हैं, वो 26 पिन ग्रिप से उसकी दोनों तारें आती हैं। मैं आपको उसके कनेक्शन बताता हूँ। ये 26 पिन ग्रिप है जी। एक नंबर यहाँ से 1 2 3, इसी तरह 12 13 14 15 और फिर इसी तरह 25 और 26। इसके साथ हम लिख देते हैं जी कि 26 पिन ग्रिप है, 26 पिन। 4 कोयलें लगी होती हैं टैबलेट कवर के ऊपर। हर कोयल का ग्रिप अलग अलग है जी। हम उसके ग्रिप इधर बनाते हैं। 4 पॉइंट का ग्रिप होता है। 1 1 2 3 4। ये 1 नंबर कोयल, 2 नंबर, 3 नंबर और कोयल नंबर 4। सब कोयलों का जो एक एक नंबर है, एक एक नंबर की वायर है, उस पे आता है स्विच करंट प्लस बी स्विच करंट। ये 24 स्विच का करंट है जी सब कोयलों में। साथ हम लिख देते हैं स्विच करंट, करंट, करंट 12 वोल्ट। जब आप स्विच ऑन करते हैं तो इसमें 12 वोल्ट करंट आता है। और सब कोयलों का जो 4 नंबर है, जो 4 नंबर की वायर है, उसमें लगा होता है बॉडी अर्थ माइनस नेगेटिव E01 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 है जी अर्थ, बॉडी अर्थ। बाकी रह गई 2 नंबर वायर और 3 नंबर वायर। सब कोयलों की जो 2 नंबर वायर होती है, 2 नंबर वायर पे लगा होता है IGF। IGF 26 पिन ग्रिप में 3 नंबर पे लिखा होता है जी। IGF
इसी तरह कोयल नंबर 3 में भी IGF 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 सब कोयलों के 2-2 पॉइंट पे 2-2 नंबर पे IGF की तार है और 3-3 नंबर की जो वायर है 3 नंबर पे जो 4 नंबर कोयल है उसकी वायर 19 नंबर पे लिखी थी। इस पे लिखा होता है जी IGT4 4 नंबर कोयल के 3 नंबर पे लिखा होता है IGT4। इसी तरह 3 नंबर पे IGT3 3 नंबर कोयल के 3 नंबर पे लिखा होता है जी IGT3। और इसी तरह जो 2 नंबर कोयल है 2 नंबर के 3 नंबर पे लिखा होता है IGT2 ये 21 नंबर पे लिखा होता है जी IGT2। और जो 1 नंबर कोयल है उसके 3 नंबर पे लिखा होता है IGT1 ये 22 नंबर पे लगा होता है जी IGT1। दोस्तों कॉइल्स के कनेक्शन एक नंबर पे स्विच करंट 12 वोल्ट, 2 नंबर पे IGF जो कि 3 नंबर पे लगा होता है 26 पिन में, और 3 नंबर पे जो 4 नंबर कॉइल है उसका IGT4 3 नंबर पे, IGT3 कॉइल नंबर 3 के 3 नंबर पे, IGT2 कॉइल नंबर 2 के 3 नंबर पे, IGT1 इसी तरह 3 नंबर पे। जो IGF की वायर है ये सब में 3 नंबर 2 नंबर 2 नंबर 2 नंबर और 2 नंबर, IGF सब कोयलों में 2 नंबर पे, 4 नंबर जो कोयलों का जो 4 नंबर है वो बॉडी अर्थ होता है जी। उम्मीद है आपको अच्छी तरह समझ आई होगी। बहुत शुक्रिया।